I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू हमदान कैटल फार्म एंड पलाई सेंटर। उम्मीद है कि तमाम दोस्त अब आप खैरियत से होंगे और अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे, आपकी रोज़ी आपके रिज़्क़ में बरकतें अता फरमाए। तो फ्रेंड्स, ये बछड़े की लास्ट मैंने जो है ना वीडियो लगाई थी, फॉर सेल के लिए था ये बच्चा। तो ये सेल हो चुका है माशाल्लाह से। अल्लाह पाक जो है ना वो मालिकों के नसीब में करे। काशिफ साहब हैं कराची से, उन्होंने ये जानवर परचेज़ किया है और फिर ये बच्चा पहले से ही हमारे फार्म पे ही था। तो उन्होंने कहा कि अकरम भाई ये आप ही इसकी पलाई करके दें और कुर्बानी तक जो है ना इसको तैयार करके दें। तो कोहिनूर नाम है जी इसका माशाल्लाह से। और ये जो है ना काशिफ अली साहब ने जो है ना परचेज़ किया है। इनका ताल्लुक़ जो है ना वो कराची से है माशाल्लाह। ये बच्चा देखें आप, मेल क्रॉस के अंदर आ जाता है, गुलाबी में। इसका फेस कट देखें माशाल्लाह से प्यारा है, आंखों पे चश्मा है। तो जानवर आपके सामने है। तो ये हमारे फार्म पे ही बिका है, सेल हुआ है और काशिफ साहब ने लिया और उन्होंने हमें ही दे दिया अप्लाई के लिए। तो इंशाल्लाह हम इसको कुर्बानी तक तैयार करके देंगे इंशाल्लाह। तो बाकी पलता नसीब है व्यूअर्स, हमारी कोशिश होती है, हम अपनी तरफ से पूरी कोशिश करते हैं और किसी किस्म की हम कमी पेशी नहीं छोड़ते। बाकी कुछ जानवर जो होते हैं वो खाने में अच्छे होते हैं, ज़ाहिर सी बात है। जो जानवर खाने में अच्छा होता है तो वो अच्छी ग्रोथ करता है। कुछ जानवर होते हैं वो खानों में स्लो होते हैं, जो खाने में स्लो होते हैं उस हिसाब से उनकी जो ग्रोथ और प्रोग्रेस होती है वो स्लो ही होती है। ऑर्गेनिक प्लाई दे रहे हैं हम, तो इसमें हम कोई इंजेक्शन वगैरह और या कोई फीड वगैरह हम यूज़ नहीं कराते जानवर को। ऑर्गेनिक प्लाई के ऊपर जानवर आहिस्ता आहिस्ता ही ग्रोथ पकड़ता है। तो चलें जी माशाल्लाह, अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक जो है ना ये जानवर मालिकों के नसीब में करें। और जिस मकसद के लिए उन्होंने ये जानवर परचेज़ किया है अपना काशिफ साहब ने, अल्लाह पाक उन्हें इस मकसद में कामयाबी अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। माशाल्लाह जी कोहिनूर आ गया है। तो आप देख सकते हैं कोहिनूर का लाइव वेट चेक करते हैं। कोहिनूर थोड़ा तंग कर रहा है, तो देखते हैं क्या लाइव वेट। 403 kg लाइव वेट है जी कोहिनूर का, 403।